लंग्स में जमा कफ कैसे निकाले? अगर फेफड़ा में कफ जम गया है तो उसको कैसे निकाले? तो देखिए, गर्म नमक वाले पानी से गरारे करने से गले का सूजन और गले से कफ बलगम साफ करने में मदद मिलता है। अगर पानी गर्म है उसमें थोड़ा नमक डाल दीजिए और वैसे पानी से गरारे करने से आपके गले में अगर सूजन है तो वह भी कम हो जाएगा, प्लस में अगर आपका जो जमा हुआ कफ है वह भी ढीला होगा। 1 गिलास गर्म पानी में आधा चम्मच नमक मिलाएं और 30 सेकेंड 1 मिनट तक गरारे करना चाहिए और फिर उसे थूक देना चाहिए। और अच्छा परिणाम, अच्छा रिजल्ट के लिए आपको जल्दी ठीक होना है तो इसके दिन में आप 2-3 बार दोहरा भी सकते हैं। कोई ऐसा नियम नहीं कि एक बार ही करना है, 2-3-4 बार कर सकते हैं। इससे आपको और ज्यादा अच्छा रिजल्ट मिलेगा। तो गर्म पानी में नमक डाल के गरारे करने से कफ जमा जो है वह निकल सकता है।